साधारण काश और कोरोना काश को नहीं चली गवेषणा एने सूचना देछंती आरएमआरसी निर्देशिका संघमित्रा पति निपि और आरएमआरसी सहभागितार यह गवेषणा करा जाउछि। तेबे निपि पक्षर प्रस्तुत होइतबा एक ऐप माध्यम काशर ऑडियो को रेकर्ड करेंगे संपृक्त रोगी। यह रेकर्ड होइतबा काशर शब्द को परीक्षा करा जिवो एवं काशर शब्दरू जना पड़िबो कोरोना पॉजिटिव ना नेगेटिव। तेबे राज्य में बढ़ुवा संक्रमितों संख्या को नहीं मध्य प्रतिक्रिया रखिछंती आरएमआरसी निर्देशिका। टेस्ट ट्रेस आउ ट्रिटमेंट पाई राज्य में अधिक पॉजिटिव बाहरुछि एवं पॉजिटिव अधिक चिन्हट होउथिबारु स्थानीय संक्रमण अधिक बाहरुथिबा कहिसंती। सेबडे राजधानी भुवनेश्वर में द्वितीय पर्याय सीरोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट आसिबा परे ही गोष्ठी संक्रमण होइछि कि नाही ताहा जणा पड़िबो बोली कहिसंती आरएमआरसी निर्देशिका। तेबे पुरी रे कम्युनिटी सर्वे करा जायतिला पॉजिटिव संख्या कम थिबारु कम एंटीबॉडी बाहरिछि। गंजाम रे अगस्त प्रथम सप्ताहरु सीरोलॉजिकल सर्वे आरंभ हेबो। एहा पर जणा पड़िबो गंजाम रे एंटीबॉडी विकसित होइछि कि नाही बोली कहिसंती आरएमआरसी निर्देशिका। एटा गोटे अजम्पशन उपर मु कहबिन जे एटा प्रूफ हेछि आपन को जे कोनोसी नुआ प्रूफ ऑफ कांसेप्ट ता जहाँ में कहू बेसिकली एगुड़ा सब आपन गोटे हाइपोथेसिस उपर हुए जे आगुर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करके लोक मैंने एक्सरे देखिछंती माने एक्सरे ऑफ न्यूमोनिया वर्सेस नॉर्मल कासर एक्सरे। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन करे दे यूज बिग डाटा एनालिसिस। बिग डाटा एनालिसिस माने आपन लक्ष्य दे देबे एक्सरे से लक्ष्य एक्सरे को देखिबो ता भितरु देन दे विल फाइंड आउट जति लक्ष्य एमिति हैला दे विल यूज दैट काइंड ऑफ इंटेलिजेंस टू से नुआ एक्सरे टा कौन हेतिबो। दैट इज व्हाट इज द प्रिंसिपल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो कासर सेमति माने मल्टीपल कासर डिफरेंट वैरायटी लोकंकर रखिबे करिकि देन दे विल यूज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टू प्रेडिक्ट वेदर दिस कफ कैन बी कोविड और नॉन कोविड। दैट इज द अजम्पशन। किंतु तापर पे डाटा कलेक्शन चलीछि एवं ओडिशा गवर्नमेंट सेटा अप्रूव भी करिछि। से स्मार्टफोन ने नीचे पेशेंट रिकॉर्ड कर पारिबो से पेशेंट नीचे तर स्मार्टफोन ने तर जो ऐप कोटा अछि सेटा रिकॉर्ड करा हो से नीचे करबो नोबडी विल सेटा उठे तयार हिच आर्टिफिशियल बेसिस सब सेटा निपि करूचे ओडिशा रे निपि करूचे जो सीरो सर्वे हेछि फर्स्ट फेज रे हमर 6टा जगह हबार अछि ता भितरु पूरी सरी गलानी भुवनेश्वर अधारु अधिक सरी जाइछि एबे हाई रिस्क भुवनेश्वर रे चालुछि। पूरी रिपोर्ट आम दे सारीचु सरकार को पूरी आम मेनली कम्युनिटी कराला कारण से रथ यात्रा चलता से टाइम रे तो गवर्नमेंट चाहूले जानापी काले कौटी सीरोलॉजिकल तो आम से करूँ। भुवनेश्वर कम्युनिटी रिपोर्ट शेयर करा हाई रिस्क ग्रुप चली